बहुत अच्छा लगा मुझको। यहाँ का होम स्टे पर जो आतिथ्य का जो सम्मान मिला वो मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ का खाना, यहाँ का कल्चर, यहाँ का लोग मुझे बहुत अच्छा लगा। ज़्यादा करके यहाँ का जो नेचर वो मुझे बहुत अच्छा लगा। इतना अच्छा लगा मन करता है यहाँ पर ही रह जाओ। बहुत सुंदर है। अगली बार जब आऊँगा ना तो यहाँ पर ही ठहरूंगा। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और आपका जो खाना, स्पेशली आपका जो चिकन करी वो मुझे बहुत अच्छा लगा। थुक्पा भी आपका बहुत अच्छा लगा। I felt really beautiful, and the hosts are the KC and Madam really very warm hospitality provided us very beautiful warm, and the ambience is also very beautiful. And Lucas guided us the walking trails of Tukvar tea estate, and we walked 2 days. We walked and we felt really very nice. He guided us just proper. He gave us just a proper guidance, and that's why we like Tukvar. And it's a very cozy, beautiful homestay where they met our every demand. Whatever we wanted, they met us, and they loved us, and we just felt like home. And I think I wish to come here again, and I will tell my friends and my relatives to come here to visit Glory Homestay. It's really glorified with the ambience and the garden here surrounding, and beautiful view of Kanchenjunga, and you can see Kanchenjunga from the balcony. Not the whole Kanchenjunga range, but little bit you can see from here, there, and you will get the whole range from just only 1 minute. Just get out from your home, and we will see Kanchenjunga if it is clear, if the sky is clear, of course. And the Tare Zameen Par, yesterday night we saw Tare Zameen Par. Oh, amazing, beautiful view. And that's all. Thank you. आपने हमारा ग्लोरी होमस्टे की एक्सपीरियंस के बारे में इतना बहुत बता दिया, इसके लिए आपको भी बहुत हम लोग थैंकफुल है। और हम मैडम की बेटी क्रिस्टी बसु, और उसको भी हम थैंक यू करते हैं कि यंग जेनरेशन का इंटरेस्ट और उसका व्यूज़ हमारा से अलग होता है, सीनियर से। तो यंग जनरेशन पे भी आप कुछ बोल देते हमारा घर का, हमारा होमस्टे का सराउंडिंग एरिया कैसा लगा आपको, और यूथ को आप क्या बोलना चाहते हैं? बहुत ही अच्छा है, हमसे बहुत ही अच्छा है, और ओनर का बिहेवियर और हम लोगों से हम जो भी मांगे वो भी दे दिया। हम तो टी नहीं पीते तो हमने मिल्क मांगी थी, वो भी दे दिया। तो सब कुछ बहुत ही अच्छा है, व्यू भी अच्छा है। यहाँ पर एक छोटा सा व्यू पॉइंट की तरह बना हुआ है, जहाँ पर अगर यंग हमारी जैसे कोई हम फ्रेंड लेकर आए तो वहाँ पर बैठ के थोड़ा मज़ा कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर गार्डन भी बहुत खूबसूरत है। और इस गार्डन के साथ अगर थोड़ा लाइट हो जाएगा तो मतलब इतना अच्छा एम्बियंस हो जाएगा कि हम छोटी मोटी पार्टी भी कर सकते हैं। यहाँ से व्यू भी बहुत अच्छा है। मैं जिस बेड पे थी उस बेड से कांचनजंगा दिख रही थी, मुझे तो बहुत ही अच्छा